बर्ड्स एवरीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि बर्ड से रिलेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास। आप देख रहे हैं बर्ड्स एवरीज चैनल। बर्ड्स एवरीज चैनल की फ्रेश एपिसोड के अंदर दोस्तों आज आपको मैं बताऊंगा काठे पैरट यानी जिसे हम रिंग नेक ग्रीन पैरट बोलते हैं। हर जगह पे घरेलू लोग रखते हैं शौक के लिए। उसकी ब्रीडिंग के बारे में बताऊंगा कि किस तरह आप उसकी ब्रीड लेके आप उससे प्रॉफिट कमा सकते हैं। यानी कि अगर आप 10 जोड़े लगाते हैं तो एक साल के अंदर आप उससे 2.5 लाख से लेकर 3 लाख रुपए तक का प्रॉफिट कमा सकते हैं। गारंटेड प्रूफ के साथ इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। एक वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप उसमें देखिए कि किस तरह एवियरी के अंदर 40 से 50 पेयर लगाया गया है सिर्फ़ और सिर्फ ब्रीड के लिए। और ये पंजाब के इलाके में एक एवियरी है जिसकी मैं आपके साथ फार्म हाउस है उसमें मैंने विज़िट किया था। वहाँ पे ये मैंने वीडियो बनाई थी आप दोस्तों के लिए कि आपको बताऊंगा कि किस तरह काठे पैरट की फार्मिंग की जाती है और बेहतरीन एक बिज़नेस के तौर पे इसको जो है ना वो डेवलप कर रहे हैं, उससे प्रॉफिट कमा रहे हैं। 40 से 50 पेयर अभी लगा हुआ है और मज़ीद उनका कहना है कि इसमें हम 100 पेयर कम अज़ कम इसमें मज़ीद ऐड करेंगे, यानी 150 पेयर इस एवियरी के अंदर लगाने का प्रोग्राम था उनका। अभी ऑन द टाइम 40 से 50 पेयर कम अज़ कम लगा हुआ था जब हमने इसमें विज़िट किया है। तो अभी थोड़ा सा आपको मैं एक बात बता दूं कि काठे पैरट की फार्मिंग करके आप किस तरह प्रॉफिट कमा सकते हैं। कुछ दोस्तों के जहन में ये सवाल होगा तो उनको मैं पहले थोड़ा सा क्लियर कर दूं वीडियो के स्टार्ट में ही कि काठे पैरट के बच्चे लेके एक बच्चा 2500 रुपये का सिर्फ 40 दिन का मार्केट के अंदर दुकानदार आपसे लेगा। कोई भी बर्ड्स शॉप में आप चले जाएं, वहाँ पे रेट पता कर लें। काटे पैरट का जो बच्चा होता है वो कम से कम 2,000 का, ज़्यादा से ज़्यादा 3,000 और नॉर्मली 2,500 रुपये का आपका बच्चा मार्केट के अंदर सेल होता है। एक काठे पैरट का एक बच्चा। और एक काठा पैरट नॉर्मली आपके पास 4 से 5 अंडे देता है, यानी जो मादा होगी वो 4 से 5 अंडे देगी एक क्लच के अंदर। और एक जोड़ा आपके पास एक साल में 3 कम अज़ कम क्लच लगाता है। और इस हिसाब से अगर आप 5 बच्चे लें एक क्लच में, 3 क्लच में आप 15 लें। अब उन 15 में से आप मिनिमम 10 का हिसाब लगा लें, यानी 5 आप ऊपर वाले छोड़ दें। 10 बच्चे जो आपके होंगे एक साल के अंदर 2,500 रुपये के हिसाब से आपके 2.5 लाख रुपए के 100 बच्चा आपका बिकेगा 10 जोड़ों का। यानी 100 बच्चा अगर आप लेते हैं 10 जोड़ों से 10 बच्चे पर पेयर के, तो उस हिसाब से आप 2.5 लाख रुपए सालाना 10 जोड़ों से कमा सकते हैं। लेकिन ये बहुत मोहतात अंदाजे जैसे मैंने बताया 2 क्लच का, यानी अगर 3 क्लच करेंगे तो 3.5 लाख रुपए तक भी आप इसको कमा सकते हैं, 3 लाख रुपए तक भी कमा सकते हैं। कि एक जोड़ा 5-5 बच्चे एक क्लच में देता है और 3 क्लच आम तौर पे एक काठा जोड़ा जो है वो आपको एक साल के अंदर देता है। तो आप ये जो बच्चे आप वीडियो के अंदर देख रहे हैं ये 45 से 50 दिन के हैं टोटल। कुछ बच्चे 20 दिन के हैं, कुछ 25 दिन के होते हैं। जब पिने आना शुरू हो जाएं तो आप इनको मार्केट के अंदर ले जाएं, शॉपकीपर आपसे ये परचेज़ कर लेंगे। 2,000 रुपये आपको बोलेंगे लेकिन 2,500 रुपये तक आप उनको आराम से सेल कर सकते हैं। ये आराम से आपसे परचेज़ करेंगे ग्रीन काठे पैरट के। ये मैं आपको दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, इसमें येलो रिंग नेक भी आता है, येलो काठा भी आता है, इसमें ब्लू आता है, कोबाल्ट आता है, इसमें वाइट आता है। वो थोड़े एक्सपेंसिव हैं, उनकी रेट बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। लेकिन आपको जो मैं आज जिस पे हमने वीडियो बनाई है वो ग्रीन काठा पैरट है। इंतहाई कम रेट में होता है, मिलता है आपको। और इसका बच्चा सबसे ज़्यादा रेट पे सेल होता है। अब कुछ सवाल दोस्त करते हैं कि ये बच्चा कहाँ पे सेल होता है। ये आप मार्केट में चले जाएं, इसका बच्चा लोग लेके इसको पालते हैं और उसको बातें सिखाते हैं, यानी इसको टाल्किंग करने के लिए इसको टेम किया जाता है, हैंड टेम करके इसको बातें सिखाई जाती हैं। काठे पैरट का बच्चा इस पर्पज़ के लिए ज़्यादा सेल होता है मार्केट के अंदर बनिस्बत दूसरे पैरट्स के, क्योंकि इसका रेट कम होता है और बातें सीखने की एवरेज उसकी दूसरे पैरट्स महंगे पैरट्स के बराबर होती है। तो हर अमीर गरीब इस पैरट को शौक़ से परचेज़ कर लेता है कम कीमत होने की वजह से। तो मैंने जैसा कि आपको बताया कि 10 पेयर से आप अगर कम से कम 2.5 लाख और ज़्यादा से ज़्यादा आप 3-3.5 लाख तक भी कमा सकते हैं। और अगर आप 20 पेयर लगाएं तो 5 लाख से ऊपर भी जा सकते हैं सालाना। अब इसमें एक सवाल पैदा होगा कुछ दोस्तों का कि फ़ीड का ख़र्चा भी है। तो दोस्तों एक चीज़ तो मैं आपको पहले क्लियर कट बता देता हूँ, फ़ीड का ख़र्चा बहुत होता है।
आजकल के दौर में दाना बहुत महंगा है, लेकिन एक तरीका जो आपको मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये कि आप इंतहाई कम खर्चे में आप ये फार्मिंग कर सकते हैं। उसके लिए कुछ चीज़ें आपको मैं बताऊंगा जो आपके फीड सोर्स में आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ है आपके घर में जो रोटी जो चपाती होती है जो बच जाए वो अपने पैरट्स को आप डालें। उसके बाद आप गंदम भगो के डाल सकते हैं, खाली खुश्क गंदम नहीं डालनी, गंदम रात को भगो दें, सुबह वो गंदम डालें। वो आपको 40 से 45 रुपए के हिसाब से फीड किलो पड़ती है गंदम, तो वो आप डालें भगो के। मकई आप डाल सकते हैं, जवार आप इनको डाल सकते हैं। और बाकी चीना कुर्तम वगैरह महंगे हैं, अलसी महंगी है, यानी कि जो बाकी सीड्स महंगे हैं उनको आप ब्रीडिंग सीजन के अंदर मिक्स फीड यूज़ करवाएं। टमाटर आपको सस्ता मिल रहा हो मार्केट से, आप टमाटर डालें। आपको सेब, गले सड़े सेब आप मार्केट में चले जाएं, मंडी से ले लें। आपको 25 से 30 रुपए किलो के हिसाब से, या बहुत हुआ 50 रुपए किलो के हिसाब से आपको आपको नॉर्मल सेब मिल जाएगा मार्केट से। वो आप अपने पैरट्स को अपने फार्म के अंदर ले आएँ, अपने बर्ड्स को यूज़ करवाएं। मैं खुद इसी तरह करता हूँ, अपने बर्ड्स को ये जब ये चीज़ें मिलती है तो हम ला के इनको डालते हैं, ताकि फ़ीड का जो ख़र्चा है ज़्यादा उसको कम से कम किया जाए। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपके बर्ड्स को विटामिन्स मिल रही होती हैं। जो आप फ्रूट ला के परिंदों को डालते हैं कम रेट में, आपको जो गला सड़ा मिले उसमें से गला निकाल दें और साफ़ आप फ्रूट उनको डालें बर्ड्स को, तो आपके बर्ड्स एक तो हेल्दी होंगे, ब्रीडिंग के लिए जल्दी तैयार होंगे। और जब ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो तो भी आप फ्रूट डालें, और उसके साथ आप मिक्स फीड जो आपको पैरट्स की मार्केट से आराम से आपको 100 रुपये किलो या 110 रुपये किलो मिल रही होती है, वो आप ला के डालें। और इसके अलावा जब ये फ़ीड आप डालेंगे आपका रेट बहुत आपको यानी कि कम रेट में सालाना आपका फ़ीड का ख़र्चा बनेगा। जब आप गले सड़े सेब लेके आएंगे, फ्रूट्स आपको मिल जाए, जो उसके अलावा आपको मैंने बताया सब्ज़ियां मिल जाएं, पालक आपको, शलजम मिल जाए आपको, यानी ये चीज़ें बर्ड्स खाते हैं। ये चीज़ें आप डाल के इंतहाई कम रेट में अपने बर्ड्स को जो है ना वो फ़ीड का सोर्स पूरा कर सकते हैं। जो फ़ीड आपके बर्ड्स को चाहिए वो आपके बर्ड्स को फ्रूट से मिल रही होगी, सब्जियों से मिल रही होगी। गंदम मैंने आपको बताई है, मकई बताई है, ये चीज़ें आप डालें, इंशाल्लाह आपके बर्ड्स जो है वो हेल्दी भी रहेंगे और एक्टिव भी रहेंगे। ये सिर्फ काठे पैरट्स के लिए मैं नहीं आपको बता रहा, ये आप किसी भी किस्म के पैरट्स रखे हों आप उनको डालें, क्योंकि मार्केट में फ़ीड बहुत महंगी हो गई है। उसके मुकाबले में ये चीज़ें आपको कम रेट में मिल रही होती हैं, ये चीज़ें आप डालें। क्योंकि जो बाहर वाइल्ड बर्ड्स हैं वो भी तो यही चीज़ें खा रहे होते हैं। नेचुरल बर्ड्स को आप ऑर्गेनिक फ़ीड डालें, ये एक ऑर्गेनिक फ़ीड है। आप उनको फ्रूट्स की गले सड़े डालें, ये चीज़ें डालें, इंशाल्लाह आपके बर्ड्स जो है वो अच्छे भी रहेंगे और हेल्दी भी रहेंगे और ब्रीड भी अच्छी करेंगे। और उसके बाद दोस्तों दूसरी जो चीज़ है मैंने आपको बताई थी कि काठे पैरट्स की जब आप ब्रीड ले रहे हो तो उसमें दो चीज़ें हैं, एक एवियरी है, दूसरा है आपके सेपरेट पोर्शन केजेस। एवियरी में आपके पैरट्स जो हैं वो खुले एक नेचुरल माहौल में होंगे, कॉलोनी में होंगे, और सेपरेट पोर्शन में आपके केजेस अलग अलग बने होंगे जिसमें एक एक पेयर आप लगा सकते हैं। अब अगर आप सेपरेट केजेस लगा रहे हैं तो उसमें आपका एक पैरट्स का जो पेयर है रिंग नेक का किसी भी किस्म का आप ले लें, वो कम अज़ कम आपको 2x3 के केज के अंदर बाई या 1.5x3 का आप केज लगा लें, उसमें आपका एक पेयर आराम से रह जाएगा। उसके साथ आप बॉक्स लगाएंगे। अब बॉक्स का जो साइज़ होता है वो आपका नॉर्मली 18 इंच उसकी लंबाई होगी, और न उसका जो डाया होगा वो 8 इंच का होता है, और गहराई जो है इसकी वो 18 इंच होती है। तो आप ये बॉक्स मार्केट से आपको आराम से मिल जाएंगे, आप मार्केट से लेके यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप कॉलोनी लगा रहे हैं तो कॉलोनी में आपको ये चीज़ ख्याल रखना पड़ता है, जब आप पैरट्स ला के डालें तो उसमें मेल फीमेल्स आपके पास कंफर्म होने चाहिए कि इतने मैंने मेल डाले हैं, इतने फीमेल डाले हैं। फिर उसके बाद आपको थोड़ा टाइम देना पड़ता है। इंशाल्लाह जैसे ही आपके पास सर्दियों का मौसम आएगा, 5-6 महीने आप उनको रखें, सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो, आपके पास ब्रीड स्टार्ट हो जाएगी, और इंशाल्लाह आप उससे मुनाफा जो है वो आप अर्न करेंगे। जितने बच्चे भी आएँ आप उनको ले कर 45 दिन के, 40-45 दिन के बच्चों को आप ले कर मार्केट जाएँ, आपके सेल हो जाएंगे। आप OLX पे ऐड लगाएँ, फेसबुक ग्रुप्स में आप पैरट्स के जो बर्ड्स के ग्रुप्स हैं उनमें जाएँ, वहाँ पर आप आराम से सेल कर सकते हैं, और मार्केट के अंदर आप आराम से सेल कर सकते हैं अच्छे रेट पे। कम से कम जैसा कि मैंने बताया 2500 रुपये का बच्चा बिकेगा। आपकी जितनी रेंज है आप उतने पैरट्स लगा लें, चाहे वो 5 पेयर लगाएं, 10 पेयर लगाएं, लेकिन एक चीज़ याद रखें कि हमेशा मेल और फीमेल आपको कंफर्म होना चाहिए। एक काठे पैरट का जो जोड़ा है वो 3 साल, 3.25 साल की एज में जाके ब्रीड के काबिल होता है। जो मेल होगा उसकी पहचान आपको नेक से नज़र आएगी कि उसकी गर्दन पे आपको ब्लैक कलर की एक धारी बनी हुई नज़र आएगी। इसकी निस्बत फ़ीमेल की गर्दन पे आपको किसी किस्म के निशान या धारी नज़र नहीं आएगी।
ये चीज़ आप देख के आप मार्केट से आराम से पेयर ले सकते हैं। 3500 से लेके 5000 5500 रुपये के दरमियान आपको मार्केट से पेयर मिल जाएगा। वाइल्ड जो जंगली फ्रेश पकड़ा हुआ होता है उसको कुछ अर्सा आप रखें तो वो ब्रीड पे लग जाएगा। और ब्रीडर पेयर 5 से 7000 रुपये के दरमियान आपको मार्केट के अंदर आराम से रिंग नेक का मिल जाता है। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, फेसबुक पे, ट्विटर पे। और इसके अलावा अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो उसको सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद जो साथ पे बेल आइकन का बटन आ रहा हो उसको ज़रूर दबाएं, ताकि हम जितनी भी नई वीडियोस अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगली वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।